दोस्तों स्प्लिट एसी में पावर का मतलब सिर्फ फास्ट कूलिंग से नहीं होता, फिर एसी चाहे ब्लू स्टार का हो या हायर का। पर ब्लू स्टार की बात करें तो ये हैवी ड्यूटी कूलिंग के लिए जाना जाता है और हायर बैलेंस परफॉर्मेंस पे फोकस करता है। अब चॉइस आपकी है, दोनों ही ब्रांड्स अच्छी है, बट आपको एक सक्सेसफुल बेस्ट मॉडल ही खरीदना चाहिए। ऐसा ही रैंडमली कोई भी मॉडल के साथ मत जाओ, इन फ्यूचर इट माइट क्रिएट प्रॉब्लम। बट यू डोंट वरी, मैंने आपके लिए कुछ बेस्ट सिलेक्टेड स्प्लिट एसीज फ्रॉम द बेस्ट ब्रांड एंड द बेस्ट सेलर्स सिलेक्ट करके स्क्रीन पे टैग किए, हैवी डिस्काउंट, वारंटी, इंस्टॉलेशन और सर्विसेज के साथ। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करके आप आंख बंद करके खरीद सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करें।